अब तो मेरे पास एक भी रुपए नहीं बचे। अब मैं राशन वाले को क्या दूंगा। चलो कोई बात नहीं, वैसे भी ये पैसे मैं अपनी मम्मी के बहन के ऊपर ही खर्च कर रहा हूँ। ये लो बिल्ली मौसी। वाह, अब तो मजा आ जाएगा। चलो चिंटू बेटा, अब मैं घर जा रही हूँ। अच्छा ठीक है बिल्ली मौसी, अब मैं भी अपने घर जा रहा हूँ।